4 ऐसे कफ सिरप है जिससे बच्चों की डेथ हो गई। कैसे डेथ हो गई, कौन से कफ सिरप है, किस कंपनी ने बनाए थे और इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स थे। इन चारों सिरप की वजह से जिन बच्चों की डेथ हुई है, तो जो बच्चे सामने आए हैं 66 बच्चे, ये तो सिर्फ सामने आए हैं, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं जो शायद सामने ना आए हों। तो इस हवाले से इम्पोर्टेंट वीडियो शेयर करी हूँ। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू पख्तुलिश। पहले तो WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अलर्ट जारी किया है कि इन जो सिरप के आगे नाम शेयर करी हूँ इनको फ़ौरन हटा दे, फेंक दे, इनको बिल्कुल भी यूज़ ना करे बच्चों के लिए। फिर मोस्ट कॉमनली ऐसा होता है, हमारे बच्चों को कफ होता है, इन्फेक्शन होता है, तो हम किसी भी मेडिकल स्टोर जाते हैं और उनसे कहते हैं कि कोई अच्छा सा खांसी का शरबत दे दे, कफ सिरप दे दे, ताकि बच्चे की खांसी ठीक हो जाए। तो ऐसा नहीं करें, पहले तो डॉक्टर की रिकमेंडेशन पे यूज़ करें। और कुछ जाने पहचाने जाने माने सिरप होते हैं जो कि मोस्ट कॉमनली हम लोग यूज़ करते हैं, आप लोग यूज़ करते हैं। जैसे पैनाडोल आप लोग यूज़ करते हैं, हम लोग यूज़ करते हैं फॉर हेडेक। सो ये अच्छी कंपनी की और सेफ समझी जाती है। लेकिन ऐसा कोई सिरप कभी भी अपने लिए मेडिसन, अपने लिए बच्चों के लिए यूज़ ना करें जो आपके लिए न्यू हो। आपने डायरेक्टली किसी भी मेडिकल स्टोर या शॉप से उठवा लिया और बच्चों को स्टार्ट करवा दिया, जो कि जाना पहचाना भी नहीं है, पहले से कभी यूज़ भी नहीं किया, डायरेक्टली आपको मिल गया, आपने शुरू करवा दिया। सो कौन सी सिरप है और कहाँ पे, ये स्टोरी क्या है, क्या क्या हुआ है, वो जान लीजिए ताकि आपको नॉलेज हो और आइंदा अपने बच्चों के हवाले से केयर करें। लास्ट में कफ के हवाले से बेस्ट ट्रीटमेंट पे बात करूँगी, होम रेमेडी, जो कि मैं हमेशा शेयर करती हूँ बच्चों के लिए भी, आपके लिए भी, तो वो भी लास्ट तक आपने ज़रूर देखना है। दुनिया में जो मेडिसिन के लिहाज से सबसे टॉप कंट्रीज़ है वो है इंडिया और चाइना, जिसमें इंडिया को सबसे टॉप पे समझा जाता है। अब चूंकि इंडिया टॉप पे है तो उसमें हर कंट्री में इसके मेडिसिन मौजूद होते हैं, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा इंडिया में ही अच्छे मेडिसिन सबसे ज़्यादा पैदावार इंडिया में है। तो पाकिस्तान में भी इसके मेडिसिन मौजूद है। ऐसी ही इंडिया की एक कंपनी है मेडन फार्मास्यूटिकल। ये कंपनी जो है 1990 से मेडिसिन कैप्सूल सब कुछ बना रही है और सही प्रोवाइड कर रही है। लेकिन इन्होंने 4 मेडिसिन बनाए थे, कफ सिरप बनाए थे, जो कि नॉलेज में आए हैं, यानी सामने आए हैं। शायद कुछ ऐसी कंपनी अभी हो जिनकी चीज़ें फ़िलहाल सामने नहीं आई हो। तो इसमें से एक जो कंट्री है, वेस्ट अफ्रीका की कंट्री है गैम्बिया, उसमें 66 बच्चे जो कि सामने आए हैं, शायद ज़्यादा बच्चों की डेथ हुई हो, उनकी फ़ौरन डेथ हो गई, जिसकी वजह से उनकी रिपोर्ट हो गई कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अलर्ट जारी की कि ये जो सिरप है ये बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। अब यहाँ पे सिरप के नाम शेयर करना चाहती हूँ, कौन कौन से सिरप हैं, जो कि आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, अपने साथ सेव भी कर सकते हैं। और ये भी जान लीजिए कि जाने मानी चीज़ें यूज़ करें, मेडिसिन यूज़ करें। सबसे ज़्यादा तो मैं हमेशा रिकमेंड करती हूँ कि होम रेमेडीज़ ही अपने बच्चों का इलाज करवाएं। ठीक ना हो तभी डॉक्टर की रिकमेंडेशन ही चीज़ें यूज़ किया करें। सो पहला सिरप है प्रोमेथाज़ीन ओरल सोल्यूशन। दूसरा है, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, कोफिक्समैन बेबी कफ सिरप। थर्ड नंबर पे है मेग्रेब इन कोल्ड सिरप। और अगला जो सिरप है उसका नाम है मकॉफ बेबी सिरप। ये मेडन फार्मास्यूटिकल कंपनी के बने हुए हैं। अब बात करते हैं कि इससे सिम्टम्स क्या हुए। सिम्टम्स ये हुए कि बच्चों को अचानक से बिल्ली पेन शुरू हुआ, उसके बाद वोमिटिंग, लूज मोशन और आहिस्ता आहिस्ता से किडनीज फेल हुए, जिसकी वजह से ये जो इस पे केस बना। और चूंकि ऐसे लोग काफ़ी पैसा होता है इनके पास, तो जल्द ही रिहा भी हो जाते हैं। इंडिया को चूंकि वर्ल्ड की फार्मेसी भी कहा जाता है, क्योंकि टॉप मेडिसिन या टॉप सबसे ज़्यादा मेडिसिन यहाँ से आते हैं हर कंट्री में। लेकिन इसकी वजह से इस पे दबदबा पड़ा जो इस कंपनी ने ये मेडिसिन बनाए थे।
और आगे ये शेयर करती चलूँ कि इन मेडिसिन्स में ऐसा क्या था कि बच्चों पे डायरेक्टली ये इफ़ेक्ट शुरू हुआ। ये चीज़ सामने आई है कि इसमें 2 इंग्रेडिएंट ऐसे शामिल किए गए थे, क्योंकि सिरप को गाढ़ा बनाने के लिए ग्लिसरीन या इस तरह की चीज़ें यूज़ की जाती है, लेकिन वो महंगी होती है। ये लोग पैसा ज़्यादा कमाने के चक्कर में उसमें ऐड इन्होंने किया था डाई इथाइलीन ग्लाइकोल और इथाइलीन ग्लाइकोल। ये 2 इंग्रेडिएंट इसको गाढ़ा बनाने के लिए इन लोगों ने ऐड किए थे। अब यही 2 इंग्रेडिएंट कहाँ पे बेसिकली यूज़ किए जाते हैं, स्पेशली गाड़ियों में यूज़ किए जाते हैं। गाड़ियों के रेडिएटर में या फिर गाड़ियों के ब्रेक्स में या डिफरेंट अज़ा में यूज़ किए जाते हैं, एंटी फ्रीज़ का काम करते हैं। तो ये जो है ये इन्होंने एक तो यूज़ भी किया था, सेकेंडली काफ़ी ज़्यादा मकदार में यूज़ किया था, जिससे बच्चों की फ़ौरन डेथ हो गई। इसी हवाले से फिर WHO ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने फौरी अलर्ट जारी किया कि ये चीज़ सेफ़ नहीं है, जिससे बच्चों की फौरी डेथ हो गई, तो इनको इमीडिएटली स्टॉप कर दे। ये तो हुई नॉलेज की बात, आपके पति की बात। फ्रेंड्स, मैं अपनी तरफ से जो मैं हमेशा रिकमेंड करती हूँ कि पहले तो आप सिंपल से, पहले कहा जाता है कि परहेज़ इलाज से बेहतर है, यानी आप नेचुरल चीज़ें ट्राई करें, उससे जल्दी आप ठीक हो जाएंगे और मेडिकेशन की तरफ जाएं ही नहीं, क्योंकि एक चीज़ आपकी ठीक होती है तो दूसरा साइड इफ़ेक्ट भी छोड़ती है। नेचुरल ट्रीटमेंट की तरफ जाएं। अगर फिर भी ठीक नहीं हो रहे हैं तो डॉक्टर से कंसल्ट करें, उनके मुताबिक ही मेडिकेशंस का यूज़ किया करें। कुछ जाने माने मेडिसिन्स भी होते हैं, सिरप भी होते हैं जो सब लोग यूज़ करते हैं, तो हमेशा आपने यूज़ भी किया हो तो वही यूज़ किया करें। किसी बंदे पे मेडिकल स्टोर हो या जो भी हो, उस पर इस तरीके से एतबार नहीं करें कि वो आपको बोले कि ये अच्छा है तो आप फ़ौरन ले लें। सेकेंडली, मैं एक ऑथेंटिक रेमेडी शेयर करूँगी जो कि मैं यहाँ पे नहीं करना चाहती, इस तरह वीडियो लंबी हो जाएगी। तो ऑथेंटिक रेमेडी शेयर करूँगी जो कि एक की रेसिपी है जो आप छोटे बच्चों से लेकर अपने आप तक यूज़ कर सकते हैं, यानी बड़ों तक यूज़ कर सकते हैं। किस तरीके से यूज़ करनी है, जो कि एक बेस्ट एंटीबायोटिक के तौर पर कफ चेस्ट इन्फेक्शन में काम करता है, जो कि हमारे बच्चों को हर दूसरे महीने डस्ट से या कोल्ड से लग जाता है। तो वो आप ज़रूर ट्राई करें। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जो मैं यूज़ करती हूँ अपने बच्चों के लिए, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। कफ में इन्फेक्शन में इन चीज़ों में ये ज़्यादा काम करता है। उम्मीद करते हो ये नॉलेज, ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव साबित रहेगी। जो रेमेडी है वो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं शेयर करूँगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। अपने बच्चों का बहुत सारा ख्याल रखिए। इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।